हाय एवरीवन। तो आज मेरे पास है दो डिफरेंट गैसेस। पहली है हीलियम और दूसरी है सल्फर हेक्साफ्लोराइड। और अकॉर्डिंग टू साइंस अगर आप इसे ब्रीथ करते हैं तो ये आपकी वॉइस को चेंज कर देती है। लेकिन किस तरीके से? लेट्स ट्राई इट। तो पहली हीलियम, मैं इसे अपने अंदर ब्रीथ करने वाला हूं। हेलो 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 आइला, मैं तो बच्चा बन गया। ओह माय गॉड, इट्स सो क्रेजी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हीलियम नॉर्मल एयर से ज्यादा हल्की होती है, यानी कि करीब करीब 6 गुना हल्की होती है। और जब आप इसे ब्रीथ कर लेते हैं तो ये आपके फेफड़ों के अंदर बढ़ जाती है। और अब जब आप बोलते हैं तो कुछ इस तरह की वॉइस इफेक्ट देखने को मिलता है। लेकिन डोंट वरी, इसका असर कुछ ही देर तक रहता है। जब तक हीलियम आपके अंदर रहती है तब तक आपकी आवाज ऐसी होती है, बाकी ये नॉर्मल हो जाती है। और दूसरी है हमारे पास सल्फर हेक्साफ्लोराइड। ये इसके बिल्कुल उलट है, यानी अगर आप इस गैस को अपने अंदर ब्रीथ करते हैं तो आपकी आवाज काफी भारी हो जाती है, क्योंकि ये भी हवा से 6 गुना भारी है। लेट्स ट्राई इट ऑल्सो। ये काफी मजेदार होगा। ओके Hello, my name is Mr. Indian Hacker. It's like जैसे मैं शैतान हूँ। मैं एक शैतान हूँ और मैं आज कुछ आपको शैतानी करने वाला हूँ। चलिए कुछ नया ट्राई करते हैं। है ना काफी मजेदार। इसका भी असर बस कुछ ही देर तक रहता है, तो है ना काफी कूल थिंग। ओके, ये तो हो गया। तो चलिए कुछ नया और कुछ डिफरेंट ट्राई करते हैं और करते हैं कुछ धमाकेदार एक्सपेरिमेंट, यानी कि कुछ केमिकल लोचा। Okay, let's get into this. तो गाइज अब हमारे पास यहाँ पर है दो डिफरेंट केमिकल्स, हाइड्रोजन पेरोक्साइड 30% और पोटेशियम आयोडाइड। और हमारी साइंस ये कहती है कि हमें इन्हें मिक्स नहीं करना चाहिए, लेकिन क्यों? चलिए पता लगाते हैं। जहाँ तक मुझे अंदाजा है, जब मैं इसमें मिक्स करता हूँ तो काफ़ी तेज रिएक्शन होती है। ये दोनों सेम ही चीज़ है, मैंने थोड़ा सा इसमें कलर अलग अलग यूज़ किया ताकि कुछ अच्छा देखने को मिले। ओके गाइस, तो मैं इसको इसमें मिक्स करने वाला हूँ, फिर देखते हैं कि क्या होता है। थोड़ा नर्वस हूँ। लेट्स डू दिस। To a new tomorrow.